के भी आपको यही सीन नज़र आएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा बारिशें हो चुकी हैं और साथ साथ बारिशें हो रही हैं, तो जिसकी वजह से तकरीबन कैलिफोर्निया का तकरीबन ज़्यादा काफ़ी जो लो लाइंग एरिया, उसके साथ साथ जितनी भी लो लाइंग एरिया में जैसे बे एरिया के सिटीज़ हैं, वो सारे के सारे पानी की जद में, सैलाब की जद में। ये देखें, और मैं तो रोड के ऊपर हूँ और ये जस्ट व्यू कर रहा हूँ। और ये देखें, रोड की लेफ्ट साइड में ये सेम वही मंजर पेश कर रही है जो कि राइट साइड पे आपको नज़र आ रहा है। ये अभी भी बादल है और हल्की हल्की बारिश शुरू है। और नेक्स्ट कैलिफोर्निया का जो कैपिटल स्टेट कैपिटल सैक्रामेंटो शहर है, ये सामने वो उसकी बिल्डिंग नजर है, वो भी काफ़ी पानी की जद में। ये देखें, ये सारी की सारे जो फसलें हैं वो सारी की सारी तकरीबन डूब चुकी हैं। ये ले, और ये एक दरिया का मंजर पेश कर रही है। इस साइड पे भी वही कुछ है। ये ले, अब ये देखें, ये करीब से है, ये देखें दरख्त भी डूबे पड़े हैं और बिल्कुल सेम लाइक ए रिवर जो सीन है वो पेश हो रहा है। ये देखें, वो सामने साइन बोर्ड आ गया है सैक्रामेंटो। ये देखें, इस साइड में तो सेम ये देखें, ऐसे इस साइड के बिल्कुल ऐसे ही ये अब सैक्रामेंटो इंडस्ट्रियल शुरू हो चुका है। हल्की बारिश